हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज प्रियंका। फ्रेंड्स, सीजन चेंज हो रहा है। गर्मियों के बाद अब मॉनसून जो है शुरू होने वाले हैं और मॉनसून्स में यूजुअली हमारे बच्चों को मल्टीपल इन्फेक्शंस घर कर लेते हैं और हमारे बच्चे बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। उनमें से एक मोस्ट कॉमन है चेस्ट इन्फेक्शन, जिसकी वजह से हमारे बच्चों के अंदर कोल्ड कफ बहुत लंबे समय तक रहती है, क्योंकि बच्चों के अंदर इम्यूनिटी भी अभी डेवलप नहीं हो पाती है और बच्चे बहुत ही जल्दी इन बीमारियों से घिर जाते हैं और इन बीमारियों से सफ़र करने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी फ्रेंड प्रियंका, जो लेकर आई हूं कुछ ऐसे टिप्स जो आपके बच्चों की चेस्ट इन्फेक्शन से रक्षा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Number 1 is maintain hygiene. Friends, it is the most important and the most vital point that maintain hygiene. किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से बचने का सबसे उपयुक्त तरीका होता है कि इन्फेक्शन से बचा जाए और हाइजीन मेंटेन किया जाए। हमेशा अपने हाथ दिन में 3 या 4 बार धोएं और इसी तरीके से अपने बच्चे के हाथ बार बार धुलवाएं। खाना खाने से पहले, वो टॉयलेट वगैरह यूज़ करने के बाद, वॉशरूम्स वगैरह यूज़ करने के बाद बच्चों के हाथ ज़रूर धुलवाएं, क्योंकि सिर्फ एक हैंड्स ही हमारे ऐसे एरियाज होते हैं जो सबसे ज़्यादा जर्म्स कैरी करते हैं और बच्चों को सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन उसी से ही होता है। और हैंड से ही हमारे बच्चे खाना खाते हैं, बार बार वो हैंड्स हमारे मुंह में जाते हैं और वही हमारे बच्चों में इन्फेक्शन का कारण बनते हैं। इसीलिए बच्चों को उनके हाइजीन मेंटेन करना सिखाएं और उनको दिन में बार बार या 4 से 5 बार हाथ धोने के लिए एनकरेज करें। सेकेंड इज यूज क्लीन लॉन्ड्री। ये जरूर याद रखें फ्रेंड्स, कोई भी डिस्पोज्ड नैपकिन हो, यूज किए हुए टिश्यूज हो, यूज किए हुए हैंकीज हो या हैंड टॉवल्स हो, जो अगर पेपर नैपकिन है तो उनको तो तुरंत डिस्पोज कर दीजिए। अगर यूज्ड या डर्टी नैपकिन हैं या हैंड टॉवल्स हैं, उनको तुरंत वॉशिंग के लिए डिटॉल वॉश में रख दीजिए या उनको डिटॉल वॉश कर लीजिए। ये जरूर ध्यान रखें कि उनको अपने बच्चों के आसपास तो बिल्कुल ना रखें, क्योंकि वो जर्म्स के सबसे बड़े कैरियर्स होते हैं। वो बहुत जल्दी बच्चों के अंदर जर्म्स को फैलाते हैं, राइट। तो इसीलिए हमेशा क्लीन लॉन्ड्री जो है अपने बच्चों को यूज करने के लिए दें एंड इफ पॉसिबल तो उनको हर बार एक क्लीन पेपर टॉवल या पेपर टिश्यू जो है यूज करने के लिए दें। इससे बच्चे का इन्फेक्शन फैलता नहीं है और तुरंत उन टिश्यूज को डिस्पोज करते रहें। नंबर 3 है ईट अ वेल बैलेंस्ड डाइट। सबसे इम्पोर्टेंट है कि अपने बच्चों को इन दिनों में एक हेल्दी डाइट खिलाएं। फ्राइड, ऑयली, भुना हुआ, बाजार का गंदा खाना तो कभी भी बिल्कुल ना खिलाएं। बासी खाना भी अपने बच्चे को बिल्कुल ना खिलाएं, क्योंकि ऑयली, फ्राइड वगैरह खाने से बच्चों के तुरंत गले में इन्फेक्शन होता है। जर्म्स एक्टिव होते हैं जो चेस्ट तक पहुंचते हैं और बच्चों की चेस्ट को इन्फेक्टेड कर देते हैं, जिसकी वजह से बच्चों को बड़े दिन तक कोल्ड या कफ नहीं जाता और तब हम परेशान होकर कहते हैं कि कफ क्यों नहीं जा रहा, राइट। तो इसीलिए याद रखें, चाहे बच्चा कितना भी जिद करे, इन दिनों में बच्चे को बाहर का खाना तो बिल्कुल ना खिलाएं। घर का बना हुआ सादा पौष्टिक खाना ही खिलाएं, राइट। अगर आप घर में बच्चे को छोटा मोटा स्नैक्स खिलाना चाहते हैं तो ब्रेड टोस्ट वगैरह खिला सकते हैं, लेकिन बाहर का फ्राइड फूड या पिज्जा, बर्गर्स तो बिल्कुल अवॉइड करें। नंबर 4 इज गेट वैक्सीनेटेड। देखिए, मैंने आपको लास्ट वीडियो में, थोड़े दिनों पहले एक वीडियो में बताया था कि इन्फ्लुएंजा की भी एक वैक्सीन होती है। तो आप क्या कर सकते हैं, सीजन चेंज के अंदर अगर आपके बच्चे को इन्फेक्शंस होते हैं, कोल्ड कफ के इन्फेक्शंस होते हैं, बार बार चेस्ट इन्फेक्शन होते हैं, तो आप एक बार उनको सीजन में वैक्सीनेशन, इन्फ्लुएंजा का वैक्सीनेशन दिलवा सकते हैं। इसके बारे में पूरी जानकारी आपको आई बटन पे दिए हुए वीडियो के अंदर मिल जाएगी, राइट। तो आप वो पूरी वीडियो देख सकते हैं और अपने बच्चे को वैक्सीनेशन दिलवाएं ताकि उसको इस सीजन में इन्फेक्शन नहीं हो और बच्चा आगे आने वाली बीमारियों से भी बचा रहे। नंबर 5 इज अवॉइड स्मोकिंग। फ्रेंड्स, अगर आपके घर में कोई भी स्मोक करते हैं तो इस चीज को बिल्कुल अवॉइड कीजिएगा। अपने बच्चे को इन सब चीजों से बिल्कुल दूर रखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा
कॉन्टेजियस और हार्मफुल जो है इनके फ्यूम्स होते हैं जो हमारे बच्चों के इन्फेक्शन के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए स्टे करते हैं और उनकी चेस्ट को कंटिन्यू इन्फेक्टेड रखते हैं, और अगर ये इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ जाती है तो बच्चे के लिए डेंजरस भी हो सकती है। इसीलिए स्मोकिंग वगैरह कम्प्लीटली अवॉइड करें। नंबर 6 इज टेक केयर ऑफ योर सेल्फ। सी यू आर अ मदर और आपको ही अपने बच्चे की केयर करनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कोल्ड कफ है या आप बीमार हैं या सिक हैं तो अपने बच्चे के पास कम से कम जाइए। बिलीव मी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आई एम नॉट सेइंग कि आप उससे दूर रहिए या उसकी केयर नहीं करिए, पर अपने बच्चे को कम से कम छूइए और बिल्कुल कफ करते टाइम, कोल्ड करते टाइम, स्नीजिंग करते टाइम बिल्कुल ध्यान रखें। अपने माउथ को और अपने नेक को बिल्कुल कवर रखें ताकि आपके इन्फेक्शन जो है बच्चे तक नहीं जा पाए। कोशिश करें बच्चे के साथ इस टाइम पे किसिंग वगैरह भी अवॉइड करें क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जर्म्स को जो है पास करते हैं, बहुत ही कॉन्टेजियस हो जाता है, राइट। तो अगर आप बीमार हैं तो उस टाइम पे अपनी केयर पहले कीजिए ताकि बच्चे को वहाँ से इन्फेक्शन नहीं जाए, राइट। अगर आप हेल्दी रहेंगे तो आपका बच्चा अपने आप हेल्दी रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इजी पीजी से टिप्स हैं जो कि आप ट्राई कर सकते हैं बच्चों को इस सीजन में कोल्ड कफ से बचाने के लिए। आई होप कि आपको ये टिप्स अच्छे लगे होंगे। अगर आपने मेरे ये टिप्स अपना लिए तो आई प्रॉमिस कि आपका मॉनसून सीजन बहुत अच्छा जाने वाला है। सो आई वुड लाइक टू सी यू बैक इन माय नेक्स्ट वीडियो। Guys, if you like the video, please click the like button and don't forget to subscribe my channel. I would like to see you back in my next video. Bye bye.